अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? क्या आपका परिंदा भी इस तरह की हरे रंग की बीटें कर रहा है और आप परेशान हो रहे हैं कि इसका मतलब क्या है? हरे रंग की बीट के काफ़ी सारे मतलब होते हैं। पहला तो मतलब ये होता है कि परिंदा आपका कम से कम 12 घंटे से 24 घंटे भूखा है, उसने खाना नहीं खाया। दूसरा मसला होता है कि अगर आपका परिंदा हीट स्ट्रेस का शिकार है, तब भी वो हरे रंग की बीट करेगा। तीसरा, वो तो नॉर्मल है कि अगर आपने उसको खिलाई ही हरे रंग की सब्जियाँ हैं, तो वो हरे रंग की बीट करेगा। जो चौथी और पांचवी वजह है वो काफ़ी डेंजरस है। चौथी वजह ये है कि बैक्टीरियल बीमारी हो सकती है और पांचवी वजह ये है कि आपके परिंदे में रानीखेत यानी एंडी का मसला हो सकता है। होता यह है कि आपका परिंदा जब खाना पीना बंद करता है किसी भी तरह के मसले में, हीट स्ट्रेस में या वायरल और बैक्टीरियल प्रॉब्लम के अंदर, तो बाइल जूस ज़्यादा जमा होता है और वही बाइल जूस जब बीट में आता है तो बीट सब्ज रंग की हो जाती है। जब भी आपका परिंदा हरे रंग की बीट कर रहा हो तो आपने ये पांचों चीज़ों को देखना है और उसके मुताबिक ट्रीटमेंट करनी है। अगर वो खाना पीना नहीं खा रहा तो उसकी फ्लशिंग करवाएंगे, एप्लाजाइम सिरप देंगे। अगर आपने उसको ग्रीन वेजिटेबल्स दी हैं फिर तो कुछ भी करने का मसला नहीं है। अगर हीट स्ट्रेस का मसला है तो विटामिन सी, ओआरएस देंगे। अगर उसमें बैक्टीरियल प्रॉब्लम है तो आप एंटीबायोटिक देंगे। सेफ एंटीबायोटिक ये है कि एंड्रोफ्लैक्सासिन और आप फ्लैजेल इस्तेमाल कर लें। और अगर उसमें वायरल मसला है एंडी का तो फिर ये वाली वीडियो भी देखेंगे और एंडी की ट्रीटमेंट इस वीडियो के मुताबिक करेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।